एक टॉप लोड एलजी की वॉशिंग मशीन की पीसीबी आई हुई थी, जो कि कुछ इस कंडीशन में आप देखोगे तो पूरी तरीके से ये अंदर जल चुका है। और ये इस तरह से नहीं जला हुआ, ये इस तरह से जला हुआ है कि इसका एमसीयू तक उड़ गया है। आप देखोगे लो जो शॉर्ट सर्किट हुआ है, बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज आया हुआ है और नीचे से पकड़ते पकड़ते ये सप्लाई पूरी सेकेंडरी साइड तक पहुँच गई है और इसका एमसीयू भी चला गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसकी जगह हमने रिफर्बिश पीसीबी जो है हमारे पास अवेलेबल रहती है वो हमने इनको दे दिया है, जो कि बिल्कुल ओके काम कर रही है। और इसमें 10 डेज़ की हम वारंटी के साथ में रिफर्बिश पीसीबी हम जो है वो बेचते हैं। तो अब ये पीसीबी ओके हो चुका है।